बताऊं? बताएं, जाहिर सी बात है भाई। अच्छा, एक्सीडेंट हुआ था 5 साल पहले? मेरा एक्सीडेंट भी हुआ था और जिम में भी प्रॉब्लम हुई थी। जब वेट उठा तो उसको बहुत ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम हो गई थी। अच्छा, तो क्या हुआ था? ट्विस्ट कर गया था घुटना क्या? हाँ, घुटना पिछ नहीं हुआ था, जैसे चलते चलते ना एकदम से घुटने में टक करके आवाज़ आ जाती है। फिर क्या होता है? फिर उसके बाद 5-10 मिनट के लिए ऐसा लगता है कि घुटना टांग है ही नहीं मेरे पास। अच्छा, एक दफ़ा चल के दिखा दें। बिल्कुल चल गया। अभी वज़न देना मुश्किल हो रहा है थोड़ा सा। वजन देना अभी थोड़ा सा मुश्किल है, वरना कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता। ये है कि ना, वज़न लिमिट ले रहे हैं आप इसके मैं अंदर बहुत। इसलिए टांग पे वेट देता हूँ ज़्यादा। हम्म। ये वाली टांगे मेरे पे वेट देके ज़्यादा चल रहा होता है, क्योंकि असल क्यों अभी अचानक से वो झटका आ गया, फिर मेरे 10 मिनट गए। अच्छा, चले मैं देखता हूँ इंशाल्लाह। उठ के बताइएगा ज़रा, जी। उठ कर बताइएगा अपने। वही आ रहा है, पेन वही है, आवाज़ सुन। वो हाँ ये इसको फोल्ड करेगा, इसको फोल्ड ये करो, भाई इससे अलग नहीं। इससे ज़्यादा फोल्ड नहीं हो रहा। वो जाएगा लेकिन फिर वापस में प्रॉब्लम करेगा। ठीक है, ऐसा करना क्रॉस। फिर ढीला छोड़िएगा, ढीला छोड़िएगा। ठीक है, ढीला छोड़ा इसको यहाँ से। आपने रिलैक्स छोड़ दिएगा उसको, रोकेगा नहीं। ढीला रखिएगा। उठकर इस तरफ लेटिएगा आप। इस तरफ से करेगा। थोड़ा सा रोकिएगा अपना, ढीला छोड़िएगा। ढीला छोड़िए। दैट्स गुड। सीधा करना है अपना आपको, हल्का बनाया, होल्ड करें। तकलीफ कर रहा है? हाथ से भी करना है।
कम हो गया थोड़ा सा ऐसे कुछ भी छोटा इस तरीके से पटाखे निकलते ही नहीं। प्रॉब्लम मेरे को समझ में नहीं है किस किस को नहीं दिखानी है नहीं दिखानी। अभी हल्का बनाया इसको सीधा रखो ये वाली टांग है ना ऐसा लेकिन कुछ नहीं होगा बस बेकार नहीं ढीला छोड़ो आपने सांस रोक दिया सांस निकालो बाहर निकालो क्या होगा अभी लग आ रहा है अगर हल्का सा है ज़्यादा ये है दबाने से वैसे नहीं है। ठीक है कर ले तो कर ले तो अपने चल के दिखाओ जरा मच बेटर कितना हल्का फील हो गया काफ़ी हल्का फील हुआ। अपनी शक्ल दिखाओ ज़रा घुटने की सामने ला के बहुत बेहतर है अभी कितना % ठीक लग रहा है आपको फिलहाल 100% से तकरीबन 30% ऑफ हुआ है। अच्छा वेरी गुड मैं ये कह सकता हूँ अभी देखता हूँ। माशाल्लाह काफ़ी बेहतर मच बेटर चाल नॉर्मल हो गई आपकी बाउल के खड़ा हुआ ये है कि पता चल रहा है कि खड़ा हुआ। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह बैठो अब बताइए मुझे कितना % स्ट्रेट लग रहा है आपको बेहतर काफ़ी बेहतर हाथ लगाया जा रहा है उस पर हाथ लगाया जा रहा है। मार के पहले ये था पहले दब भी नहीं था तो पेन कर रहा था अभी पेन है लेकिन इतना नहीं है। बहुत मायना है वो भी ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह अब चलते जाओगे क्योंकि ये इसका टेंडन टूटा हुआ था जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही थी मच बेटर हाँ अपनी शेप में आ गया ये यहाँ पे जो स्वेलिंग थी ये वाली स्वेलिंग टोटल गायब हो गई ये स्वेलिंग ख़त्म हो गई क्योंकि ये पूरा टेंडन बना हुआ था इसको सही हुआ क्लियर है माशाल्लाह खुश हो चलो अच्छा मुझे बताइए तकलीफ़ आपकी कब से थी मेरे 5 से 6 साल हो गए इस तकलीफ को। पहले मेरा एक्सीडेंट हुआ था ठीक है तो एक्सीडेंट के बाद यानी कि थोड़ा सा घुटने में प्रॉब्लम्स हो गई थी काफ़ी सारी में तो उसके बाद मैं जिम ज्वाइन करा था जिम के बाद जब मैंने वेट उठाया था तो उसके बाद से बहुत ज़्यादा होने लग गई थी। अच्छा ठीक इसी है टाइम के वेट काफ़ी उठाने की सारे वजह से यानी हाँ काफ़ी सारे लोगों को मैंने दिखाया है यानी कि मैंने 100 से ऊपर डॉक्टरों को फिजियोथेरेपी को माय गॉड अच्छा जिससे जो जो मशवरा दिया मैंने उसको दिखा चुका हूँ। जहाँ कहते थे वहाँ चले जहाँ मैं जाते गया था अभी वो क्लाइंट आए थे हमारी शॉप पे लास्ट टाइम तो उन्होंने आपका हवाला दिया जैसा मैं आपके पास भी आया जद्दा से आए हुए जी थे बिल्कुल मैं आपके पास भी आके बैठा हूँ माशाल्लाह अब आराम है आपको मच बेटर। मच बेटर चलें इंशाल्लाह आप पूरे सेहतयाब होंगे इंशाल्लाह जल्दी थैंक यू